हेलो एवरीवन, मैंने महिंद्रा में सर्विस के लिए दी थी अपनी गाड़ी। इशू जो आ रहा था एयर बैग की लाइट का, मैं दिखाता हूँ आपको। एयर बैग का जो इशू था वो ख़त्म हो गया है, उन्होंने रीसेट कर दिया है। जो भी ये सारा डैशबोर्ड खोला था उन्होंने, और क्लच पैडल के लिए भी पूरा उन्होंने वो क्लच पैडल बूस्टर वगैरह सब के बूशे वगैरह चेंज करे। बाकी एक ये नॉइज़ का कंसर्न रह गया सीट का। ये देखो अभी भी ये नॉइज़ आ रही है इसमें। ये सैटरडे को दोबारा जाएगी गाड़ी, संडे में बॉडी शॉप के लिए जाएगी। ये कह रहे हैं हमारा बॉडी शॉप का काम है ये। देखो कितनी आवाज़ आ रही है, आप देख सकते हो। बाकी बाकी इन्होंने जो बिल बनाया है, देखो 614 रुपये का बिल बनाया है। और बाकी इसकी आवाज़, क्लच पैडल की आवाज़ चली गई है, ये ठीक हो गया है, वरना इसमें बहुत आवाज़ आ रही थी। ओके, बाकी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब एंड फॉलो करें प्लीज़।